शीशे के शहर में रहकर मैंने पत्थर सा दिल बनाना सीखा, ताकि हर रोज टूटने के बाद किसी को आवाज न आए। मैं जब पैदा हुआ था तो मेरे हाथ खाली नहीं थे। उनमें कुछ सवाल थे जो वक्त ने धीरे धीरे आदत बना दिए। तुम उस आदत का हिस्सा बन गए जिसे छोड़ना नशे छोड़ने से ज्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि ये नशे दर्द से बने होते हैं। मैंने तुम्हें पहली बार देखा तो कुछ भी फिल्म में नहीं हुआ, न बारिश न गाना, बस एक सीधा सा ख्याल आया। ये इंसान अगर साथ हो तो जिंदगी कम थका करेगी। तुमने मेरी बात सुनी जैसे मैं कोई किताब हूँ, और तुम उसका वही सफ़ा पढ़ रही हो जहाँ अक्सर लोग रुक जाते हैं। मैंने अपने ऐब तुमसे छुपाए नहीं, क्योंकि मुझे पहली बार लगा कि यहाँ खूबसूरती से ज्यादा सच चल सकता है। तुम हंसती थी और मुझे लगता था जैसे कोई बोझ छाती से उतर रहा हो। मैं तुमसे ज्यादा उस हल्कापन से प्यार कर बैठा। दुनिया ने कहा जरा संभल के, ये सब कुछ पल भर का होता है। मैंने कहा पल भर ही सही, मगर ये पल जिंदा होने जैसा है। तुम्हारे साथ वक्त घड़ी से बाहर निकल जाता था, ना घंटे याद रहते हाथ आए, बस याद रहता था कि हम थे। जब पहली बार तुमने मुझसे नाराजगी दिखाई, मैं घबरा गया, क्योंकि मुझे आदत थी लोगों के चले जाने की, रुक जाने की नहीं। पर तुम रुकी, तुमने बात की, और उस दिन मुझे पता चला कि मोहब्बत सिर्फ प्यार नहीं, जिम्मेदारी भी होती है। फिर धीरे धीरे हम दोनों थकने लगे, न एक दूसरे से बल्कि उम्मीदों से, जो बिना पूछे हम पर रख दी गई थी। तुम्हें चाहिए था एक ऐसा मैं जो मैं कभी था ही नहीं, और मैं चाहता था कि तुम वक्त के साथ सब भूल जाओ। हम दोनों गलत नहीं थे, बस एक जैसी जगह पर एक जैसे वक्त में नहीं थे। रात को मैं जगता रहा और दिन में तुम, इस तरह हम एक ही कहानी के दो मुख्तलिफ हिस्से बन गए। तुमने कहा थोड़ा स्पेस चाहिए, मैंने मुस्कुरा कर कहा शीशे के शहर में रहकर मैंने पत्थर सा दिल बनाना सीखा, ताकि हर रोज टूटने के बाद किसी को आवाज न आए। मैं जब पैदा हुआ था तो मेरे हाथ खाली नहीं थे। उनमें कुछ सवाल थे जो वक्त ने धीरे धीरे आदत बना दिए। तुम
हम उस आदत का हिस्सा बन गए जिसे छोड़ना नशे छोड़ने से ज्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि ये नशे दर्द से बने होते हैं। मैंने तुम्हें पहली बार देखा तो कुछ भी फिल्मी नहीं हुआ, न बारिश न गाना, बस एक सीधा सा ख्याल आया। ये इंसान अगर साथ हो तो जिंदगी कम थका करेगी। तुमने मेरी बात सुनी जैसे मैं कोई किताब हूँ, और तुम उसका वही सफ़ा पढ़ रही हो जहाँ अक्सर लोग रुक जाते हैं। मैंने अपने ऐब तुमसे छुपाए नहीं, क्योंकि मुझे पहली बार लगा कि यहाँ खूबसूरती से ज्यादा सच चल सकता है। तुम हंसती थी और मुझे लगता था जैसे कोई बोझ छाती से उतर रहा हो। मैं तुमसे ज्यादा उस हल्कापन से प्यार कर बैठा। दुनिया ने कहा जरा संभल के, ये सब कुछ पल भर का होता है। मैंने कहा पल भर ही सही, मगर ये पल जिंदा होने जैसा है। तुम्हारे साथ वक्त घड़ी से बाहर निकल जाता था, ना घंटे याद भी कहाँ पाए, बस याद रहता था कि हम थे। जब पहली बार तुमने मुझसे नाराजगी दिखाई, मैं घबरा गया, क्योंकि मुझे आदत थी लोगों के चले जाने की, रुक जाने की नहीं। पर तुम रुकी, तुमने बात की, और उस दिन मुझे पता चला कि मोहब्बत सिर्फ प्यार नहीं, जिम्मेदारी भी होती है। फिर धीरे धीरे हम दोनों थकने लगे, न एक दूसरे से बल्कि उम्मीदों से, जो बिना पूछे हम पर रख दी गई थी। तुम्हें चाहिए था एक ऐसा मैं जो मैं कभी था ही नहीं, और मैं चाहता था कि तुम वक्त के साथ सब भूल जाओ। हम दोनों गलत नहीं थे, बस एक जैसी जगह पर, एक जैसे वक्त में नहीं थे। रात को मैं जगता रहा और दिन में तुम इस तरह, हम एक ही कहानी के दो मुख्तलिफ हिस्से बन गए। तुमने कहा थोड़ा स्पेस चाहिए, मैंने मुस्कुरा कर कहा ठीक है, मगर अंदर ही अंदर सब कुछ भरा सा रह गया। स्पेस अक्सर फासला बन जाता है, जब बात करने का हौसला थक जाता है। फिर एक दिन बात रुक गई, जैसे सांस रुकती है अचानक। बिना वार्निंग मैंने तुम्हें रोका नहीं, क्योंकि मैं चाहता था तुम अपनी मर्जी से रहो, चाहे उस मर्जी में मैं शामिल ना हूँ। तुम चली गई और शहर वही का वही रहा, बस हर जगह तुम्हारी कमी ने अपना घर बना लिया। मैंने लोगों से मिलना कम कर दिया, क्योंकि हर बात तुमसे शुरू होकर तुम पर ही खत्म होती थी। कुछ लोग कहते हैं वक्त के साथ असलीक हो जाता है, मैं कहता हूँ वक्त के साथ आदत हो जाती है। मैंने सीख लिया तुम्हारा नाम बिना रुके, कैसे
से सुना जाता है तुम्हारी पसंद के गाने, कैसे स्किप किए जाते हैं मगर ये नहीं सीख पाया कि जब खुशी आए तो सबसे पहला तुम्हें क्यों याद आती हो। कभी कभी मैं सोचता हूँ अगर हम मिलते ही ना तो क्या मैं आज ज्यादा सुकून में होता। फिर याद आता है कि तुमने ही सुकून का मतलब सिखाया। तुम एक कहानी थी जो पूरी नहीं हुई मगर अधूरी रहकर भी मेरी जिंदगी के सबसे गहरे हिस्से में लिखी गई। अब मैं किसी को नया चाहने से पहले ये सोचता हूँ कि कहीं वो भी तुम जैसा ना हो, और अगर हो तो क्या मैं फिर हार जाऊंगा। तुम्हारी याद अब जीती नहीं बस साथ चलती है, जैसे कोई पुराना जख्म जो मौसम बदलने पर महसूस होता है। मैंने अपनी खामोशी को अच्छा दोस्त बना लिया है, क्योंकि तुम्हारा जिक्र नहीं करती पर तुम्हें चाहती जरूर है। अगर कभी तुम्हें लगे कि तुम्हें कम चाहा गया था तो ये याद रखना कुछ लोग ज्यादा प्यारा शोर में नहीं सहनाई में दिखाते हैं। मैं आज भी तुम्हारी खुशी की खबर अनजान लोगों से सुनकर अंदर ही अंदर खुदा का शुक्र अदा करता हूँ, क्योंकि मोहब्बत का सबसे आखिरी